वो लग गई। और बाप रे, ओ ओ ओ ओ ओ ओ भाई, ओ भाई, ओ भाई, ओ भाई, ओ भाई, पानी में भी चला देगा तो। और बाप रे, उड़ा दिया गाड़ी, सीधा ऊपर फॉल हो गया। अरे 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 अरे, नीड फॉर स्पीड पेबैक। स्पीड देखो गाड़ी का। सीधा कर कैमरा, मेरे को देखना उधर से, उधर से फान देगा लगता है। उड़ा दिया, अरे उड़ने लगा, उड़ा दिया रे, उड़ा दिया, ये देख गल्ले ने उड़ाया भाई, गाड़ी उड़ा दिया तेरी। जी जी भाई, उड़ा उड़ा के जा रहा है वो भाई। हेलीकॉप्टर आया, हेलीकॉप्टर आया, हेलीकॉप्टर आ गया। जी जी, ये आया बंदा, ए नल्ला, और बजा के चला गया, ट्रिंग ट्रिंग। ओ भाई रिवर्स में ले रहे, देना चालू, देना चालू। वो देखो भाई कैसे उसका पड़ा कि नहीं है, मर गया। अभी शॉटगन पड़ेगा, वो यहीं से शॉटगन दे रहा है। पूरा गया वो, क्या ले चिकन डिनर हो गया। देख देख देख, वो उसको पता है, बॉलिंग कर रहा है। वो कार उड़ा रहे, अबे भैया पूरा गेम, अबे कार ऊपर आ गई भाई, क्या चल रहा है। भाई मैंने देखा भाई, सामने बंदा हैकर है भाई, उसने देखा भाई, भाई देखो कार ऊपर गया है वो हैकर। मैंने देखा कार उड़ते हुए आ गई, ये क्या हुआ भाई। अबे देख लेट डाला, उसको गया काम से, क्या देड़ा भाई, क्या बच गया भाई। वो हैक से उसके बाद हैक, सामने वाले के पास से हैक है। अबे हट में नेट है, गया गया गया, मर गया। अच्छा उसको नेट का टाइमिंग दिखती होगी ना यार, नेट की टाइमिंग दिखती है कितनी देर में फटेगा। है ऐसा भी होता है? हाँ ना भाई, पागल, जब वो गॉड लेवल ऑन कर रखा है उन्होंने गाड़ी वाड़ी सब, तो भाई टाइमिंग दिखती है। अबे दीवार के अंदर है क्या? अबे हाँ ना, तो भाई जब मारी हट गई भाई, उसकी फट गई है। हां तो सारे हैकर है। अबे ना गाड़ी निकल ही गए भाई, क्या चल रहा है भाई गेम में। मैंने देखा ये कौन कूद रहा भाई ऊपर। उसने स्कूल पे हाई जंप ली भाई, स्कूल पे हाई जंप, स्कूल पे गाड़ी भाई ऊपर लैंड कर रहे। अरे बहुत सही था बे, मतलब वो बंदा देख रहा है ना, और फिर ऊपर से गाड़ी आती है और गाड़ी ऊपर उड़ जाती है। बंदे को पता चल गया लो, फिर एक बंदा में राज का स्टार्ट कर रहा है। अबे ये वो नेट से नॉक कर देगा एक को, देख ये नॉक हुआ, बच गया पागल नूब है साला। नूब है कर, ओ भाई कर रहा ना था वो। अरे भाई मार इसको। अरे करे भाई, कदम करे। नूब है बे साले, वो बस हैक्स करते हैं, बच जाते हैं यार। देखा नहीं, राज कर रहा है, मार देगा। राज ने मार दिया भाई, नॉक कर। देखा मैं बोल रहा ना, ये हैकरों की स्क्वाड ही ऐसी रहती, पता है। दो नॉर्मल बंदे रखते हैं ये लोग, और खुद हैक करके बंदों को पेलते हैं, और फिर दूसरे बंदों से कवर लेते हैं। भाई क्या सही था ये भाई, पूरा मेरे को गेम सर्वर ही हैक लग रहा है। पता क्या सोच रहा है ये जो अभी सुनते से कुशल मजा आएंगे, देख लास्ट सर्कल में मजा आएंगे। पता क्या होगा, ये अगर जिंदा रहा और वो सामने वाली टीम जिंदा रही तब मजा आएंगे। अबे मार दिया, ये हैकर ही है, वो हैकर है, सामने वाला हैकर अभी भी हैकर है भाई, सामने वाला हैकर पूरा सर्वर ही हैकर का। देख अभी मार देगा, वे गड्ढे में से मार देगा। नहीं बिना उसके मार देंगे वो लोग, कूद के आएंगे। देख उसने देखा ना, ऊपर देखा उसने, ऊपर कोई आया घर पे, सुपर जंप मार के वो लोग आ गए। देखिए भाई ऊपर जंप करेगा, देख ओपे भाई गजब यार, एकदम हाई जंप मारा ना उसने, शायद ऊपर पता नहीं किसको देखा। अरे वो इधर की तरफ आया ना, बंदे घूम के आया। अच्छा इसका दूसरा बंदा क्या सुपर जंप किया, अकेला नहीं लड़ पाएगा, आई थिंक लड़ ले। आप पे आखिरी बंदा जिंदा है भाई, इसका बंदा है ना, ये हैकर वाली टीम नहीं थी, आई थिंक दो बंदों की टीम है। भाई रिवाइव भी दे देगा भाई वो उसको। जंप देख यार, बढ़िया खेला नहीं, वो देखा था कि मैं कैसे पहुंच गया भाई, दिमाग है बंदे में, ये गेम सेंस है बे, गेम सेंस है, पर वो चीज भी तो होनी चाहिए भाई। कौन लड़के ऊपर चढ़ जाएगा जब कोई रश करेगा, तब अपने पास भी हो तो भाई। मेरे को सबसे हंसी तब आ रही है जब वो बंदा जो बंदा यार ऊपर जो बैठे थे ना, जो पहले वाले बंदे बैठे थे, क्या सोच रहे
हाँ ना वही था। क्या ऊपर चढ़, एक बार और जंप मार। नहीं मारी। मारेगा मारेगा, अभी अभी बहुत जंप्स मिलेगी, बहुत जंप देखने को मिलेगी, देखना भी। अबे लास्ट सर्कल बनने आएंगे, देखिए दो बंदे ही बचे हैं, दोनों हैकर बचे, दो बंदे ही बचे और वो गिली सूट वाला हैकर की स्क्वाड बची है भाई। देख अभी लड़ाई हाँ हुई भाई, है। उसकी पूरी स्क्वाड बची है फ्लाई कार वाली की, और इसकी पूरी। पर ये इतना अच्छा नहीं खेलता यार, ये अगर अच्छा अकेला बंदा होता ना खेलने वाला तो मजा आता है। नहीं खेलेगा ये अभी नहीं, तूने इसका वो नहीं देखा लेफ्ट। पर देख बैग की स्किन देख, कपड़ों की स्किन देख बे सालर, मतलब ये भी हैक की है। इतने बढ़िया अकाउंट में वो रखते हैं। गाड़ी लेके कह रहे थे हम पैसे, हाँ है क्या सुन, तो मेरे से गाड़ी लेके कह रहे हैं तुम पे तो पैसे है नहीं, खरीद नहीं पाते, तो भाई काम खरीदते ना तो भाई 8.5 की गेड़ी है बंदे की, सही इस है। बंदे की। हाँ क्या बात कर रहा है बे। और राज की कितने की, राज की कितने की, राज की देख राज की है एक की। एक ए हैकर भी है, कुछ और बोला हैकर। नया अकाउंट होगा भाई पागल। तू भाई जंप ले, गाड़ी की स्पीड देख। मैंने बोला ना दोनों कर रहे हैं, वो नया अकाउंट है वो। नया नया है अभी, इसी सीजन शुरू किया है। एक स्पीड देख, स्पीड देख। भाई ये तो जादू लिया है हमने कहते इंडिया अरे में। स्पीड देख ओ भाई भाई, तू। मेरा मेरा रेंडर नहीं हो रहा, मेरा रेंडर ही नहीं हो रहा, ये लो भाई स्पीड देख रहा है तू। मेरा रेंडर तो होगा मेरा रेंडर भाई, ये नॉक हो जाएगा पता है ऐसे। इसमें दिक्कत होती है पता है, गाड़ी में ब्रेक नहीं लगते हैं, जो 2 है ना भाई, तो वो गाड़ी से उतरना ही पड़ता है पता है तेरे को कुशल। हाँ इसमें ना हाई स्पीड में जब देख देख देख। गाड़ी में एकदम से ब्रेक नहीं लगता है, तुमको गाड़ी से उतरना पड़ता है और नॉक हो जाते हैं अपन गलती से। ओ लगा तुम्हारा यार ये मेरे को लगा लगा लगा, बॉडी लगा बॉडी लगा। बड़ी लगाए इसको। ओए ओ ऊपर चढ़ के मार दिया। अबे मारना आराम से, एम लेके नूबड़ा है ये भी, भाई नूबड़ा है। अरे यार भाई जंप लो दिया ले। मैं बिना हाई जंप की जंप कर लेता कुशल, पता है वो। अगर एक बार घर के ऊपर चढ़ जाता तो बिना उसके कर लेते अपन। रश करने जाएगा। रश करेगा। हाँ शायद, स्नाइपर नहीं आती उसको मेरा अच्छे पूरी टीम मर गई शायद से। वो मर ही नहीं सकती भाई। राइकर वाली। देखे तूने, हाँ देखे तूने कैसे गाड़ी ले गए, वो स्कूल की बिल्डिंग के ऊपर ही ले गया वो गाड़ी। अबे भाई ये बच्चे लोग सोचेंगे कि ये क्या हुआ है अपने साथ। तो फिर हाई जंप करके मारा उसने। अबे भाई ये बंदा, और मेरे को तो लगा गया भाई, भूतिया नूब है एक नंबर वो का। आगे स्क्वाड, वो स्क्वाड आगे। हाँ वो आ रही देख, गाड़ी उड़ रही है, राइकर करके आ रही है, और गाड़ी उड़ रही है भाई। किसको स्पेक्ट कर रहे हो आप लोग, किसको स्पेक्ट कर रहे हो? ठोको ठोको को भाई, सेकंड नंबर को। ये लास्ट स्क्वाड बची भाई, 4v6, मतलब 6 बंदे बचे, 5 बंदे बचे, वो 3 है और ये 2 है। हाँ मतलब सही। फ्लाइकर दिखा दे, फ्लाइकर प्लीज, वन फ्लाइकर प्लीज। भाई हैकर वर्सेस हैकर सही चल रहा। बहुत शानदार गेम। देखते का मजा आता है। 3v2 हैकर्स है देख उसमें। अच्छा चलो पैसे लगाओ, पैसे लगाओ मेरे को नहीं लगता ये जीतेगा भाई। मेरे को लगता है, मेरे को दूसरी टीम लग रही है। मुझे दूसरी टीम भाई से फ्लाइकर है कसम भाई। अब इसके ऊपर से ये निकालने ऊपर क्यों देखता है बार बार बे? मेरे को लगता है कुछ सेटिंग वेटिंग होती होगी हैक्स की। वो देख अबे वो हाँ वो भी हैकर है, ये भी हैकर है। अब मजा आएंगे ना फाइट में भाई, देखते क्या करते हैं ये लोग, गेम सेंस देखते हैं इनका। वो देख वो उसका भी हाई जंप है, वो देख ऊपर चढ़ा हुआ है छत के। अब हाँ छत के ऊपर चढ़ गया वो भी देख। भाई पूरा स्क्वाड है करे वो तो। आना आना पूरा स्क्वाड है।